कभी कभी दोस्ती शब्दों की नहीं, जज्बातों की होती है। गांव के एक कोने में एक शांत सफेद गाय और एक नटखट भूरे कुत्ते के बीच पैदा हुई ऐसी ही एक अनोखी दोस्ती। हर सुबह वो साथ उठते, साथ चलते, साथ खाते और एक दूसरे की आंखों में सुकून ढूंढते। लेकिन एक दिन कुत्ता बीमार पड़ गया। गाय ने खाना पीना छोड़ दिया, बस उसके पास बैठी रही। दिन रात गांव वालों ने देखा, समझा, इलाज करवाया और कुछ ही दिनों में वो नन्हा दोस्त फिर दौड़ने लगा। गाय ने फिर से घास खाना शुरू किया और उनकी दोस्ती और भी गहरी हो गई, क्योंकि सच्ची दोस्ती बस इंसानों तक सीमित नहीं होती।